ए तुम दोनों को शर्म वरम है कि नहीं? हाँ, कब से इधर बैठे मेरे सामने रोमांस चालू किए हो? कपल्स हो इसका मतलब थोड़ी कहीं पे भी तुम रोमांस चालू कर दोगे। ओए ओए, ये देखो, तुम दोनों को ही बोल रहा हूँ, ठीक है? जाओ केस पे। और तुझको शर्म नहीं है? हाँ, तू तो लड़की है ना। देख कैसे खुजा रहा है तुझे, और चुपचाप तू भी ना मजे ले रही। देख किधर किधर खुजा रहा है, देख। मना कर उसको, वीडियो बना रहा हूँ। किधर किधर खुजा रहा है तुझे? अरे वीडियो बना रहा हूँ, मना कर। हाँ हाँ, जाओगी कि नहीं तुम दोनों, बताओ, नहीं तो मैं ही जाता हूँ। ठीक है, मैं जा रहा